नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे साडू कंपनी के वसा सिरप के बारे में। दोस्तों, ये सिरप काशी, गले में होने वाले कफ, गले में होने वाले दर्द, सूजन व गले में होने वाले संक्रमण को दूर करने में काफ़ी ज़्यादा फायदा पहुंचाती है। तो इस दवाई को बनाने के लिए अरूसा, पीपल, सौंठ, मुलहेटी, दालचीनी, लौंग, तुलसी, बहेड़ा व हल्दी का प्रयोग किया जाता है, जो हमारे गले में होने वाले संक्रमण को दूर करके गले में होने वाले दर्द, गले में होने वाली सूजन, गले में होने वाले कफ व काशी में काफ़ी ज़्यादा फायदा पहुंचाती है। दोस्तों, इस दवाई का सेवन आपको सुबह शाम दो ढक्कन 1 गिलास पानी के साथ करना है। ऐसा करने से 3 से 4 दिन में आपके गले में होने वाली दर्द व काशी में काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलता है।